दोस्तों, बारिश के मौसम में रिमझिम फुहारों के बीच में अगर हमें आर्चरी करनी पड़े तो कैसा आपको महसूस होगा? आप लोगों को कैसा महसूस होगा मुझे नहीं पता, लेकिन हमें तो यहाँ बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। क्यों आर्चर्स, अच्छा लग रहा है ना? तो बारिश में आप शूटिंग नहीं कर सकते, लेकिन बाकी की चीज़ें तो कर सकते हैं। तो उसी का एक पार्ट हमने यहाँ पर लिया है। हमारे आर्चर यहाँ पर तैयार हैं अपने अपने बोस के साथ में, और बहुत तेज़ बारिश नहीं हो रही है, तो उस हल्की बारिश में ये अपने बो को होल्ड करेंगे, यानी होल्डिंग टेक्निक सीखेंगे। तो चलिए आप लोग होल्ड करिए, 10 सेकंड के लिए हम होल्ड करेंगे यहाँ पे, और आपका स्टार्ट होगा होल्ड इस विसल से। ये आर्चर इस तरीके से 10 सेकंड के लिए होल्ड करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20।